अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो अभी को मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह हमारे पास 10 टैडी खड़ी हुई हैं, 4 सेल हैं। जिस पे भी चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगी। और सारी माशाल्लाह खूबसूरत अच्छे प्रिंट में माशाल्लाह। और इसमें तकरीबन 3 गब्बा ने, बाकी सारी माशाल्लाह क्रास हो गई हैं। और खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल आला किस्म की 4 सेल हमारे पास खड़ी हुई हैं, सारी 10 की 10 माशाल्लाह। अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह, टॉप क्लास क्वालिटी। ये चीज़ें आप चेक करें, बहुत ही अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें ये वाला सारे हैं। और ये आप चीज़ें चेक करें, बिल्कुल अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह, लंबाई हाइट वेल सब की बिल्कुल ओके, बहुत ही प्यारी चीज़ें। और तो वाला सारे माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें अलग किस्म की हैं। ये डेरा गाजी खान में 4 सेल खड़ी हुई हैं, 2019 5वां महीना और 17-18 तारीख। खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, एक से बढ़कर एक चीज़, अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह, लंबाई हाइट वेल सब की माशाल्लाह बिल्कुल ओके। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान। ये माशाल्लाह आप चीज़ें चेक करें, बिल्कुल बहुत ही अच्छी क्वालिटी है, लंबाई हाइट वेल सब की बिल्कुल ओके। अच्छी हाइट में माशाल्लाह, खूबसूरत प्रिंट है, बिल्कुल टेडी प्योर टेडी है माशाल्लाह। ये देखिए 10 की 10 माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल ओके चीज़ें। और तो वाला सारे हैं। और इनके माशाल्लाह चड्डे भी चेक करें आप, ये देखें चीज़ें बिल्कुल ओके। 2 किलो फिर नहीं है। ये अहमद भाई के पास खड़ी हुई है माशाल्लाह। छोड़ है तोड़ सारे में तोड़ कट्ठे डो। इनके माशाल्लाह आप कान चेक करें, लंबाई हाइट वेल बिल्कुल ओके सबकी माशाल्लाह। ये 10 की 10 4 सेल है माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल ओके। ये देखें और तो वाला खूबसूरत चीज़ें, एक से बढ़कर बिल्कुल एक चीज़ है। नायाब भेरे हैं माशाल्लाह सारे, बिल्कुल बहुत ही अच्छी क्वालिटी, टॉप क्लास क्वालिटी है माशाल्लाह। ये देखें बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हुई हैं, 4 सेल हैं डेरा गाजी खान में माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, अच्छी हाइट में, लंबाई लेंथ सब की बिल्कुल ओके माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें बिल्कुल, एक से बढ़कर एक चीज़, टॉप क्लास क्वालिटी में माशाल्लाह।